गाइस, क्या आप लोग में से कोई बता सकता है कि ये मेरा पैरेट है और इसको हम लोग बहुत कुछ फीड करते रहते हैं, काफ़ी खाता पीता है। मतलब एकदम मतलब इसका पूरा हमेशा जो फूड वाला वो है वो खाने से भरा रहता है, लेकिन तब भी पता नहीं क्यों ये हर चीज़ को काटता पीटता रहता है। आप इसका रीज़न बता सकते हैं क्या? मुझे पता नहीं क्यों कभी चार्जर काटने की कोशिश करेगा, कभी पेज काटने की कोशिश करेगा, हर चीज़ काटने की कोशिश कर रहा है, पेन काटने की भी कोशिश कर रहा है। तो क्या आप इसका रीज़न बता सकते हैं क्या फ्रेंड्स, कि क्यों ये ऐसा कर रहा है? प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए कि क्या रीज़न हो सकता है। बहुत डिस्टर्बेंस हो रहा है मुझे इससे, इतना फीड करने के बावजूद भी ये ऐसा हरकत क्यों कर रहा है।